आज की एक और नई वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज मेरी शॉप पर टीवीएस स्पोर्ट आई है और इसके इंजन के अंदर बहुत गंदी आवाज़ आ रही है। इसके इंजन से बहुत ही बुरी खटर पटर की आवाज़ आ रही है। आप ये वीडियो देखें और आवाज़ सुनें। दोस्तों, आप लोगों ने सुना इसके इंजन से कितनी बुरी साउंड आ रही है, कितनी बुरी इसके अंदर से इंजन के अंदर से खटर पटर की आवाज आ रही है। आखिर ये आवाज है किस चीज की, आप लोगों को मैं इसी वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। प्लीज आप ये वीडियो पूरा जरूर देखें। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। इसका मैग्नेट है, मैग्नेट कैंची पूरा लगाकर हम तेजी के साथ इसका मैग्नेट खोलेंगे और मैग्नेट खोलने के बाद टाइमिंग चेन इसकी बाहर निकालेंगे। देखिए दोस्तों, हमारी टाइमिंग चेन बाहर निकल चुकी है। हमारी टाइमिंग चेन और चैन पैड की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। यानी चैन पैड हमारा बहुत बुरी हालत से ख़राब हो चुका है और हमारा चैन रजिस्टर तक घिस गया है चैन पैड फटने की वजह से। यही प्रॉब्लम थी दोस्तों हमारी गाड़ी के अंदर। टाइमिंग चैन बहुत ज़्यादा बेकार हो चुकी थी, बहुत ज़्यादा ढीली हो चुकी थी, हमारा चैन पैड ख़राब हो चुका था। मेन पार्ट इसका आवाज़ का क्या था, हमारे चैन पैड का, क्योंकि चैन पैड बिल्कुल ही ख़राब हो गया था। इसके ज़रिए से टाइमिंग चैन टाइट नहीं रह रही थी, टाइमिंग चैन पूरी ढीली रह रही थी। न्यू टाइमिंग चैन लगा लेते हैं तेजी के साथ। आप देख लीजिए, मैंने न्यू टाइमिंग चैन गाड़ी के अंदर फिट कर ली है। देखें आप, कुछ इस तरह से न्यू टाइमिंग चैन को फिट करना है इसके अंदर। आप लोगों को इसी वीडियो के अंदर मैं टाइमिंग मिलाकर दिखाऊंगा। देखिए, हम टाइमिंग चैन का टाइमिंग मिला लेते हैं। कुछ इस तरह से हमको टाइमिंग चैन का टाइमिंग मिलाना है। आप लोग ध्यान से देखिए, हमने क्वाल प्लेट लगा ली है, इसका मैग्नेट लगा लेते हैं। ये देखें आप, मैग्नेट हमारा फंस चुका है और मैग्नेट का 70 नंबर का बोल्ट ऐड कर लिया है। सबसे पहले हमको मैग्नेट की साइड से टाइमिंग मिलाना है। आप देख लीजिए, मैंने यहाँ पर टाइमिंग मिला लिया है, टॉप पर कर दिया है पिस्टन। आप देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको टाइमिंग मिलाना है। दोनों निशान आमने सामने रहेंगे और यहाँ पर देख लीजिए आप, ऊपर कैम शाफ्ट का टाइमिंग। कैम शाफ्ट हमको पहले चेक कर लेनी, हमारी कैम शाफ्ट फ्री है या नहीं है। इसके बाद आप देख लीजिए, बिंदकी का निशान जो इस पॉकेट के अंदर है और हेड के अंदर निशान है ऊपर, दोनों आमने सामने होना चाहिए। हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है, हमने मैग्नेट फिट कर लिया है। आप लोगों को गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं। आप देख लीजिए, मैंने गाड़ी को स्टार्ट किया है और इसकी आवाज़ पहले से कितनी बेहतर हो गई है। पहले से आवाज़ बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है। पहले आवाज़ बहुत ही बुरी थी, खटर पटर की आवाज़ आ रही थी। दोस्तों, प्रॉब्लम क्या थी इस गाड़ी के अंदर, टाइमिंग चेन की ही प्रॉब्लम थी। इसकी टाइमिंग चेन बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी थी और चैन पैड इसका टूट चुका था। देखिए दोस्तों, हमारी गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है और आप लोगों को ये वीडियो कैसे लगी आप कमेंट में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आप लोग चाहते हो आपको हर रोज़ नई से नई वीडियो देखने को मिलती रहे तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, ताकि हर आने वाला नया वीडियो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिल सके। चलिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।